एवरीवन। तो आज है बहुत प्यारा सा मौसम और मैं आई हूँ अपनी भाभी के पास, मीन्स अपनी नानी के घर। तो यहाँ भाभी ने बनाया है मेरे लिए बर्गर। ये बर्गर है, भाभी ने मेरे लिए बनाया है। अब मैं इसे टेस्ट करती हूँ, बताती हूँ इसका रिव्यू कि कैसा बनाया है मेरी भाभी ने। आई नो वो बहुत अच्छी कुकिंग करती हैं, तो बहुत अच्छा होगा। तो लेट्स टेस्ट। अब देखती हूँ मैं इसको ट्राई करके कैसा। इट्स वेरी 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 टेस्टी। और ये है मेरी भाभी, इन्होंने बनाया है। भाभी के सामने भाभी के बर्गर की तारीफ। थैंक यू। तो भाभी अभी भी बना रही हैं हम लोगों के लिए बर्गर।